क्या आप भी सर्दियों के इस मौसम में नज़ला ज़ुकाम और खांसी का शिकार हो गए हैं और आप इससे निजात हासिल करना चाहते हैं? क्या आपको गले की खराश या सोजिश का मसला है? क्या आपको पुरानी से पुरानी खांसी का मसला है और सर्दियों में ये मसला बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और आप चाहते हैं कि इससे निजात हासिल की जाए? आपके इन तमाम मसाइल का हल आज के इस वीडियो में मौजूद है, इसीलिए इस वीडियो का एंड तक लाजमी देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। आई एम अ कंसल्टेंट डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शम्सा मलिक। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से अल्लाह के फजल करम से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। जी, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कुदरती इलाज नज़ला ज़ुकाम और खांसी का। अगर आप कुदरती चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको कोई नुकसान नहीं होता बल्कि फ़ायदा होता है। और अगर आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात हासिल करना चाहते हैं तो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगी आपने उनका लाजमी इस्तेमाल करना है और रिज़ल्ट्स आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताने हैं। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात के लिए कौन सी 5 ऐसी चीज़ें हैं जो इस्तेमाल कर सकते हैं और निजात हासिल कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आपको कौन सी ऐसी 5 चीज़ें हैं जिनसे परहेज़ करना है अगर आप चाहते हैं कि आपको नज़ला ज़ुकाम और खांसी ना हो। सबसे पहली चीज़ जो कि आपको नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात दिला सकती है वो है शहद, जिसे हनी कहा जाता है। शहद का इस्तेमाल करने से आपके गले में एक कोटिंग बन जाती है जिसकी वजह से आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से ख़ास तौर पर महफूज रहते हैं। इसके अलावा ये गले में होने वाली इरिटेशन को ख़त्म करता है, गले की खराश को ख़त्म करता है और गले में एक सूथनिंग इफ़ेक्ट प्रोवाइड करता है। अब आपको बताती हूँ कि आपने शहद का इस्तेमाल किस तरीके से करना है। आपने क्या करना है कि 1 चम्मच शहद 1 कप नीम गर्म पानी में ऐड करना है, डाल देना है और उसको आपने अच्छे से मिक्स करना है। जब अच्छे से शहद पानी में हल हो जाएगा तो आपने इस नीम गर्म पानी को, या फिर आप गर्म पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इस पानी को आपने कहवे की तरह पीना है, जिस तरह आप कहवा पीते हैं। इससे क्या होगा कि आपका गला साफ़ हो जाएगा, गले की खराश दूर हो जाएगी और आप नज़ला ज़ुकाम से भी बहुत जल्दी निजात हासिल कर लेंगे। अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी का मसला है और आप इस मसले से निजात हासिल करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है कि दारचीनी का पाउडर लेना है 1 चाय का चम्मच और आपने 1 चम्मच शहद लेना है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें और इसको आपने जैसे चाटते हैं इसी तरह थोड़ा थोड़ा करके चाट लेना है। इससे क्या होगा कि आपका पुरानी से पुरानी खांसी का मसला हल हो जाएगा। शहद को इस्तेमाल करते हुए आपने एक बात का ख़ास ख्याल रखना है, 1 साल से कम उम्र बच्चों को आपने शहद नहीं देना। बाकी तमाम लोग मर्द ख़वातीन छोटे बड़े शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी कुदरती चीज़ जो कि आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात के लिए ले सकते हैं वो है अदरक। अदरक को जिंजर भी कहा जाता है। इसका इस्तेमाल करने से आप एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट हासिल करेंगे, यानी कि आपके गले में अगर कोई सूजन हो गई है, सोजिश हो गई है तो वो आपकी दूर हो जाएगी। इसके अलावा ये गले की खराश को दूर करता है, आपको सुकून प्रोवाइड करता है, आपका गला जो बहुत ज़्यादा दर्द करता है गले का दर्द दूर करता है। इसके अलावा आपको खांसी और ज़ुकाम से बहुत हद तक बचाता है। आपको बताती हूँ कि आपने अदरक का इस्तेमाल किस तरीके से करना है। आपने क्या करना है कि अदरक के कुछ छोटे छोटे स्लाइसेस काट लेने हैं, यानी कि अदरक के 3 से 4 टुकड़े ले लें, ठीक है, छोटे छोटे। इसको आपने 1 से 2 गिलास पानी में डालकर उबाल लेना है। अब आपने क्या करना है, इस पानी को चूल्हे से उतार लेना है और इसको आप छान लें। जो अदरक के टुकड़े हैं आप निकाल दें और जो पानी है उसमें आप 1 चाय का चम्मच शहद डालें और आपने क्या करना है, नींबू का रस डालना है 1 से 2 कतरे और इस पानी को आपने पी लेना है। इससे आपका नज़ला ज़ुकाम और खांसी का मसला हल हो जाएगा, आपका वज़न भी कम होगा और आपका हाजमा बेहतर होगा। और अगर आपके गले में दर्द होता है तो आप लीमू के कतरे नहीं डालेंगे बल्कि आप जो अदरक का पानी है उसमें आप शहद डालकर पी लें। इससे क्या होगा कि आपका गला जो दर्द करता है वो गले का दर्द दूर हो जाएगा।
खांसी नज़ला ज़ुकाम से निजात के लिए तीसरा अहम तरीका कौन सा है? वो है जी गर्म पानी, वार्म वाटर। आपने क्या करना है, रात सोने से पहले 1 कप पानी को गर्म करना है। जब वो नीम गर्म सा हो जाए तो आपने इसको सिप सिप करके पी लेना है। जिस तरह आप कहवा पीते हैं इसी तरह इस पानी को रात को सोने से पहले पीकर सोना है। इससे आपका नज़ला ज़ुकाम और खांसी का मसला हल हो जाएगा। आप देखेंगे कि कितना आपको फ़र्क महसूस होता है। आपने कमेंट बॉक्स में रिज़ल्ट्स लाजमी शेयर करने हैं और आपने रोज़ाना ये अमल करना है। आप चाहें तो गर्म पानी में 1 चाय का चम्मच शहद मिलाकर वो भी ले सकते हैं, वो भी आपके लिए बहुत मुफीद है। इससे भी आपका हाजमा भी ठीक होगा। आपको अगर चीज़ें हज़म नहीं होती जल्दी वो भी हज़म हो जाएंगी, आपका गला ठीक होगा, आपका नज़ला ज़ुकाम और खांसी का मसला भी हल हो जाएगा। चौथा तरीका क्या है जिससे आप खांसी से, नज़ला ज़ुकाम से और रेशा से निजात हासिल कर सकते हैं? सॉल्ट वाटर गर्गल, यानी कि आपने नमक डालकर पानी में गरारे करने हैं। आप क्या करेंगे कि आप आधा चम्मच नमक डालेंगे 1 से 2 ग्लास गर्म पानी में और फिर आपने इससे गरारे करने हैं। इससे क्या होता है कि आपके गले की ख़राश ख़त्म हो जाती है और आपके गले में जो इन्फ्लेमेशन हुई होती है वो भी दूर हो जाती है और जो बैक्टीरियाज़ हैं जो आगे रेशा पैदा करते हैं वो भी किल हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके सीने पर जमी हुई रेशा दूर हो जाए और बाहर निकल आए तो आपने क्या करना है कि नमक डालकर पानी में गरारे ज़रूर करने हैं। इससे आपका ये मसला हल हो जाएगा। पांचवा तरीका क्या है कि आप कहवा ले सकते हैं, कोई भी जो आपको पसंद हो। आप अदरक का कहवा ले लें, आप दालचीनी का कहवा ले लें, आप लौंग का कहवा ले लें, या फिर आपको ग्रीन टी पसंद है तो आप वो ले सकते हैं। इसमें आपने बस 1 चाय का चम्मच शहद ऐड करना है और इसको आपने पी लेना है। आप कोशिश किया करें कि सर्दियों के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें, जैसे कि आप सूप ले सकते हैं, आप गर्म दूध ले सकते हैं, या फिर आप चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप गर्म पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो लहसुन का 1 जव्वा अच्छे से उसको आपने पीस लेना है। आपने छोटे छोटे पीसीज में उसको करके चबा कर सुबह नहार मुँह लेना है। इससे भी आपका ये नज़ला ज़ुकाम और खांसी का मसला काफ़ी हद तक हल हो जाएगा। अब आपको बताती हूँ कि आपने एहतियात क्या क्या करनी है। नंबर 1, आपने रेस्ट ज़रूर करना है, आराम करें। आप बहुत ज़्यादा जब काम में लगे होते हैं या आप बहुत ज़्यादा बाहर निकल रहे हैं, सर्दी लग जाती है आपको, आपने क्या करना है, अपने गले के गिर्द एक गर्म कपड़ा लपेट लेना है। इससे भी आपको काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। आपने गर्म इन्वायरमेंट में ज़्यादा रहने की कोशिश करनी है। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम या फिर खांसी इनिशियल स्टेजेस पे है तो इन तमाम चीज़ों को फॉलो करने से आप इनसे निजात हासिल कर सकते हैं। अब आपको बताती हूँ कि आपने किन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना अगर आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से बचना चाहते हैं। सबसे पहली बात, आपने आइसक्रीम या फिर मिल्क शेक का इस्तेमाल नहीं करना, ख़ास तौर पर सर्दियों के इस मौसम में, क्योंकि इससे रेशा बलगम पैदा होती है और सर्दियों के मौसम में ये आपको नज़ला ज़ुकाम और खांसी की वजह बन सकती है। नंबर 2, आपने कभी भी सर्दियों के मौसम में लस्सी का इस्तेमाल नहीं करना। आप इसकी जगह पर गर्म दूध ले सकते हैं, वो आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन लस्सी का इस्तेमाल आपको नज़ला ज़ुकाम और खांसी की तरफ ले जा सकता है। नंबर 3, आपने शुगरी ड्रिंक्स या फिर कोला ड्रिंक्स इनका इस्तेमाल नहीं करना सर्दियों के मौसम में। ये तमाम चीज़ें आपके लिए ठीक नहीं हैं, या फिर आप जूसेस का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करेंगे। सर्दियों के मौसम में कोशिश किया करें कि गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। 4th 1, आपने फ्राइड फूड्स इस्तेमाल नहीं करने, जैसा कि बहुत ज़्यादा समोसे, पकोड़े या फिर आप फ्राइज़ का इस्तेमाल करते हैं तो उनका भी इस्तेमाल करने से आपने परहेज़ करना है अगर आपको नज़ला ज़ुकाम या फिर खांसी का मसला है।
या फिर आप इस मसले से बचना चाहते हैं तो इन चीज़ों का इस्तेमाल आपने नहीं करना। कोशिश करें कि कॉफ़ी का इस्तेमाल भी कम से कम करें, क्योंकि जब आप कॉफ़ी लेते हैं तो ये आपकी स्लीप को डिस्टर्ब करती है, आपको नींद नहीं आती। या फिर बहुत ज़्यादा अगर आप 3 से 4 कप कॉफ़ी के एक दिन में ले लेते हैं तो ये आपके बॉडी में कैफ़ीन की मिक़दार को बढ़ा देती है, जिसकी वजह से आपको नींद नहीं आती और बहुत से आपकी बॉडी में प्रोसेसेस डिस्टर्ब होते हैं। एक और बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है, कभी भी आपने फ्रिज से निकाल कर कोई भी खाना फ़ौरन नहीं खा लेना, बल्कि आपने इस खाने को गर्म करना है और फिर आपने लेना है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बहुत से लोग फ्रिज से ठंडा खाना निकाल कर सर्दियों के मौसम में खा लेते हैं, जिसकी वजह से उनका गला ख़राब हो जाता है, खांसी का मसला हो जाता है या फिर नज़ला ज़ुकाम का मसला भी हो सकता है। अपना आपने बहुत सा ख्याल रखना है। सर्दियों के मौसम में नज़ला ज़ुकाम और खांसी से बचने के लिए इन तमाम चीज़ों को लाजमी फ़ॉलो करना है। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक लाजमी करें, उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले तमाम वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। आपने इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल करना है और कमेंट बॉक्स में रिज़ल्ट्स लाजमी बताने हैं। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कि किसी टॉपिक पर वीडियो बनाई जाए तो आप वो भी बता सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखें, मुझे दुआ में ज़रूर याद रखें। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दी इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।